These are the same patterns we have read in our plus one class when we were doing parties interested in accounting information. So for whom this analysis is to be made? We have internal parties to the organization. We have external parties to the organization. But he has not differentiated between external and internal parties. He has given you a list of all the parties who are being engaged in financial statement analysis. So let me start with the first. Why management is interested in financial statement analysis? First party interested in financial statement analysis is our management. Management includes your top management basically, which includes board of directors or CEO of company, right? So how and why this management is an interested party? Tell me. Management is interested to judge the profitability. Management is interested to judge the return on investment because management has to frame the policies for the future. Unless and until the current year data is not in front of the management, how can management foresee for the future? So management is very much interested. And if somebody asks you that which party it is internal party to the organization. Management is an internal body of the organization. So ye internal party hai, book mein koi demarcation nahi kari, but we can judge it. Right, come to the second party, employees and trade unions. Why employees will be interested? Why employees will be interested? Jis concern mein employees kaam kar rahe hain, agar wo concern profit nahi earn kar rahi, kya wo concern apne employees ki salary pay kar payegi? So employees are also very much interested in the financial statement analysis. Agar profit badega, to employees can put the genuine demand in front of the management to increase their salary. They will demand the increments in their salary. So that's why they are always waiting ki annual report aaye aur hum dekhe. Hume kitna bonus milne wala hai is baar, because their bonus is going to be attached with profit. Jitna jyada profit hoga, once in a year, companies announce bonus to their employees. So in that regard, employees are. And what is the meaning of trade unions? What is the meaning of trade unions? To represent the employees, they have made a group. They have made an organization. Aur uska ek kya hota hai? Labor union ka ek leader rehta hai. Jo apni employees ki, apni group ki demands ko management ke aage put forward karta hai. So trade unions as well as employees, they are very much interested in the financial statement analysis. Dekho usne kya likha? Employees are always interested in better emolument. Emolument means incentive. Achhi incentive scheme ho. Salary ke ilawa, unhe alag se kuch aur benefits bhi mile. Wherever they are working in the organization, they should always have the better working condition. Because agar proper ventilation nahi hai, proper hygienic conditions nahi hai, that may hamper their health. Right? Unki health ke upar harmful effect ho sakta hai. They always stress कि जहां पे हम काम कर रहे हैं वहां पे अच्छी वर्किंग कंडीशंस तो हमें मिले, एंड दैट कैन बी पॉसिबल ओनली इफ द कंसर्न इज अर्निंग प्रॉफिट. इन सारी चीजों के ऊपर खर्चा करने के लिए पैसा चाहिए भाई. सो दैट्स व्हाई द एम्प्लॉइज आर ऑलवेज इंटरेस्टेड इन द प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन ऑफ द कंसर्न. जो लाइन मैंने बोली वही लिखा. ट्रेड यूनियंस आर ऑल्सो इंटरेस्टेड इन द फाइनेंशियल एनालिसिस बिकॉज द डिग्री ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी हेल्प्स इन नेगोशिएटिंग एंड एंटरिंग इन टू रिवाइज्ड वेज एग्रीमेंट्स विद द एम्प्लॉयर्स. Unless and until the concern is not earning the profit, how can you put forward your demand in front of the management that we want an increase in salary? So the management may hide the actual situation. Management even employees ko ye bhi keh sakti hai ki hume loss ho raha hai isliye hum bonus nahi denge. But every time the management can't take this plea ki we are in loss. They have to present the actual picture in the form of financial statement analysis. So trade unions, they are always waiting for this annual report so that they can put forward their genuine demand in front of management. How shareholders, owners or investors are interested in financial statement analysis? He says shareholders. Is employees an internal party? Yes. Because they are the workers of our organization. So ye bhi internal party hai. Shareholders. How and why shareholders are interested in financial statement analysis? Yes, anybody? Why there is a need for shareholders to be interested in financial statement analysis? Bataya hua hai, it's not new. Bilkul theek hai, because they are waiting for their dividend and their dividend is being attached with the profitability. They just want to see the different ratios.
will the company be in a position to pay the dividend regularly to them or not? And investors, I can take the example of prospective investors who just want to buy the share for the first time of my company. So they will be interested in the general reserve. कितना क्रिएट कर रही है कंपनी, कंपनी की एट प्रेजेंट पोजीशन कैसी चल रही है, कंपनी की बॉरोइंग कैपेसिटी कैसी चल रही है. सो इन दैट रिगार्ड दे आर इंटरेस्टेड इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. बट यस, मैं जो अभी बोल रही थी पोटेंशियल इन्वेस्टर्स, उसको आपकी बुक ने बोल दिया प्रोस्पेक्टिव, और मैंने बोला प्रोस्पेक्टिव और उसने बोल दिया पोटेंशियल इन्वेस्टर्स. मैंने अभी एक्सप्लेन कर ही दिया. शेयर होल्डर्स आर दोस पर्सन हु आर ऑलरेडी द ओनर ऑफ माई कंपनी, हु हैव ऑलरेडी परचेज द शेयर्स ऑफ माई कंपनी, राइट. एंड पोटेंशियल इन्वेस्टर्स कौन से हैं, जो मेरी कंपनी के शेयर्स खरीदने में इंटरेस्टेड हैं. विल दे आल्सो बी इंटरेस्टेड इन माय फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस? यस. आई बीइंग अ रैशनल पर्सन, व्हेनेवर आई वांट टू बाय द शेयर ऑफ एनी कंपनी, आई विल ऑलवेज बी एनालाइजिंग द पास्ट ईयर डाटा. मैं पहले ये देखूंगी कंपनी कैसी चल रही है, क्या इस कंपनी में मेरा पैसा डूबेगा तो नहीं, बिकॉज एवरी इन्वेस्टर वॉन्ट्स टू हैव हाई रेट ऑफ रिटर्न. सिक्योरिटी सबको पता है कि यहाँ पे नहीं है, रिस्क है, लेकिन रिस्क अगर मैं बियर करने को तैयार हूं तो मेरे को रिटर्न भी तो ज्यादा मिलने की पॉसिबिलिटी होनी चाहिए. सो वंस यू आर इन हैविंग अ ह्यूज अमाउंट टू इन्वेस्ट, आपके पास बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करने को है, लेकिन इन्वेस्टमेंट आप कभी भी ब्लाइंडली नहीं करेंगे, यू विल बी हैविंग एन एनालिसिस फर्स्ट. सो इन्वेस्टर्स इन दैट रिगार्ड इज एन एक्सटर्नल पार्टी, शेयर होल्डर्स आर द इंटरनल पार्टी बिकॉज दे हैव ऑलरेडी परचेज द शेयर्स ऑफ माई कंपनी. Then bank suppliers and creditors, how and why will they be interested? Suppliers and creditors, yes, they are also external. Bolo, suppliers or creditors? Bolo Lakshit, aap. बिल्कुल ठीक है जी. ये वो बंदे हैं जिनसे मैंने उधार पे सामान खरीद रखा है. They will be interested. क्या मैं उनके उधार की वापसी कर पाऊंगी कि नहीं? They will be interested in judging the liquidity position of my concern. They will even be calculating current ratio and they will be comparing it. Is it an ideal ratio or below that ideal ratio? Because they want ki unka paisa unhe time pe wapas mil jaye. So in that regard, they are interested. Now come to next. Bankers and lenders. Bank loan dene se pehle kuch dekhega? Karod rupay ka loan aapki company ne apply kiya, bank aise hi de dega kya? No, bank will be analyzing the financial position of your company and with that, it will be interested to judge the past year data. Past mein company ki borrowing capacity kitni thi, already company ke sir ke upar kitni liabilities hain, etc. Debt equity ratio bank kya kar sakta hai, calculate kar sakta hai. Proprietary ratio bank kya kar sakta hai, calculate kar sakta hai in order to judge the solvency position. Even ICR, the bank can calculate. ICR, interest coverage ratio. कंपनी का प्रॉफिट एट प्रेजेंट कितने टाइम्स ज्यादा है इंटरेस्ट के कंपैरिजन में, क्या कंपनी हमारे बैंक का इंटरेस्ट जो लोन लेने वाली है कंपनी उसके ऊपर पे कर पाएगी कि नहीं. सो इन दैट रिगार्ड बैंकर्स एंड लेंडर्स आर आल्सो इंटरेस्टेड इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. हु आर रिसर्चर्स? बैंकर्स आर आल्सो एक्सटर्नल पार्टी भाई. हु आर रिसर्चर्स? हु वांट्स टू राइट अ थीसिस ऑन अ पर्टिकुलर कंपनी, लाइक टेक्सटाइल कंपनीज के ऊपर एक बंदा रिसर्च कर रहा है तो कंट्री या अपने स्टेट की जितनी भी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज होंगी वो उनका डाटा कलेक्ट करेगा. तो डाटा कलेक्ट करके उनकी प्रॉफिटेबिलिटी की क्या करेगा, एनालिसिस करेगा. सॉल्वेंसी पोजीशन का क्या करेगा, एनालिसिस करेगा, विच वी कॉल इंटर कंपनी एनालिसिस और कंपैरिजन. सो रिसर्चर्स आर ऑल्सो इंटरेस्टेड इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस बट नॉट डायरेक्टली, इनडायरेक्टली. दे ऑलवेज विल हैव एन एक्सेस टू द कंपनीज वेबसाइट एंड फ्रॉम वेयर दे विल बी कलेक्टिंग द डाटा एंड दे विल बी डूइंग रिसर्च ऑन इट. दे आर ऑल्सो द एक्सटर्नल पार्टीज. टैक्स अथॉरिटीज इन इंडिया, tax authorities, why tax authorities are interested? Income tax department kyun interested hoga tax ki payment ke liye? Kahi company kam profit to nahi dikha rahi, whether the company is stealing the tax or not, company koi apni books of accounts mein manipulation to nahi kar rahi. So in that regard, bahut baar aapne suna hoga is company ke upar income tax ki raid padi hai aur itna paisa company se fine ki form mein charge kiya gaya. So for that they are analyzing the financial statements from where they are getting an idea ki company ne pichle saal ka tax kam pay kiya tha jabki zyada ban raha. So they are also the external party. Customers like you and me, will we be interested in company's performance? Not that much, but to some extent.
ठीक है, हम उस कंपनी के रेगुलर प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, हम ये देखना चाहते हैं कि उस कंपनी की रेपुटेशन कैसी है, और किसी भी कंपनी की रेपुटेशन को जज करने के लिए हम उसकी कंपनी का फाइनेंशियल एनालिसिस आधा अधूरा कर लेते हैं. अदरवाइज देयर इज नो नीड, कस्टमर्स के लिए देयर इज नो नीड टू हैव एन फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. देखो इसने क्या लिखा, कस्टमर्स हैव एन इंटरेस्ट इन द इंफॉर्मेशन अबाउट द कंटिन्यूअस. यस, कस्टमर्स ये जानना चाहते हैं कंपनी आने वाले सालों तक चलती रहेगी कि बंद हो जाएगी. ठीक है, मान लो मैं किसी बैंक की क्लाइंट हूं, मैं ये जज करना चाहती हूँ ये बैंक बंद तो नहीं होने वाला. सो आई एम इंटरेस्टेड इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस ना. उस बैंक में मेरी एफडीज पड़ी हैं, मेरे डिपॉजिट्स पड़े हैं, पिछले 5-7 सालों में ये हुआ कि बहुत सारे बैंक मर्ज हो रहे. ठीक है, तो इन दैट केस कस्टमर्स आर इंटरेस्टेड. सो इट इज नॉट ऑलवेज अ पब्लिक लिमिटेड कंपनी, यू आर द कस्टमर ऑफ बैंक, यू आर द कस्टमर्स ऑफ इवन इंश्योरेंस कंपनी, सो यू आर इंटरेस्टेड कहीं ये बंद तो नहीं होने वाली. So in that regard, because we have invested our money, we have deposited our money in that companies, insurance companies or banks. Now, last topic of the chapter is limitations of financial statement analysis. As every coin has two sides, if the financial statement resolves so many purposes, so many objectives, then it also suffers with certain limitations. Do you agree with this statement? Will there be any limitation of financial statement analysis? Yes, your answers. Will there be any limitation of financial statement analysis? जो basically हमारी accounting की limitations है ना, उन्हें ही mold करके इसने financial statement की limitations बना दिया. पहला देखो, historical analysis. हम accounts के बारे में हमेशा एक बात quote करते हैं, it is the postmortem of past records. जो बीत चुका है उसे स्टडी करते हैं, जो बीत चुका है वो तो चेंज ही नहीं होना भाई. आपको स्ट्रेस किस पे करना है, प्रेजेंट पे और फ्यूचर पे. लेकिन अकाउंट्स में हम लोग क्या करते हैं, साल बीता तो हम P&L बना रहे हैं, साल बीता तो हम बैलेंस शीट बना रहे हैं, उस टाइम पे क्या फायदा, साल तो बीत गया. सो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस करते हुए भी वी ऑलवेज डिपेंड अपॉन द हिस्टोरिकल डाटा, और हिस्टोरिकल डाटा की अपनी क्या होती है, लिमिटेशंस होती है. जिसको कलेक्शन करने में अगर आपसे गलती हो गई, उसको प्रेजेंट करने में अगर आपसे गलती हो गई, तो सारा एनालिसिस आपका क्या हो सकता है, रॉन्ग प्रूफ हो सकता है. सो दिस इज द बेसिक लिमिटेशंस ऑफ योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस. देखो उसने कैसे डिफाइन किया, व्हाट ही रोट एंड इट्स एक्सप्लेनेशन. विल यू एग्री, इज इट एन हिस्टोरिकल एनालिसिस? हिस्टोरिकल मींस पास्ट, पास्ट डाटा का हम लोग एनालिसिस करते हैं. व्हाट हैज गॉन अबाउट दैट वी आर गोइंग टू स्टडी, राइट? We just find the pros and cons, why this happened. और वो analysis करना कुछ हद तक जरूरी भी है, क्योंकि जब तक हमें पिछले साल की खामियां नहीं पता चलेंगी, how can we frame the policies for the future? But it becomes a limitation somehow. It analyzes what has happened till date. It does not reflect the future. ठीक है, future आने वाले time के बारे में कभी भी ऐसे नहीं सोचा जाता ना, और हमारे accounts में anticipated profit की कोई जगह ही नहीं है. Once I imagine any profit which I am going to like receive in the future, that doesn't have any space in my accountancy, because mera accountancy ka conservatism kya kehta hai, always provide for the losses, never for the profits. Unless and until you are not actually earning the profit, you are not able to record it in your accounts. Theek hai, so what has gone, what has happened, only that we are going to analyze here. It doesn't have any scope for the anticipation of the future, which is basic limitation of accounting. If this is the basic limitation of accounting, this also becomes a limitation of your financial statement analysis. Ignores price level changes. 10 साल पहले कोई मैंने मशीन खरीदी थी, 11th year में भी मैं उसे कॉस्ट पे रिकॉर्ड कर रही हूं. I never refer the index number, which are going to change every day in the market. मैं कभी भी मार्केट वैल्यू नहीं लिखती अपनी एसेट की. I always record my assets at the cost price which I spent to buy it. और ये क्यों ऐसा होता है, बिकॉज वी फॉलो इन आर अकाउंटिंग कॉस्ट कॉन्सेप्ट. कॉस्ट कॉन्सेप्ट ऑलवेज लेस स्ट्रेस द अमाउंट यू स्पेंड टू बाय अ पर्टिकुलर थिंग और अ पर्टिकुलर एसेट, ऑन दैट वैल्यू ओनली यू आर रिकॉर्डिंग द थिंग्स इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स. इज इट अ लिमिटेशन और अ मेरिट व्हेन आई सेज इग्नोर्स प्राइस लेवल चेंजेस? प्राइस लेवल चेंजेस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्राइस लेवल चेंजेस? मार्केट में हर आए दिन प्राइसेस में राइज होता है, ठीक है, डाउनफॉल तो मैं कहूंगी नहीं, बिकॉज वेन एवर द इन्फ्लेशनरी ट्रेंड्स आर देयर इन आर सोसाइटी और इन आर मार्केट, इट मींस इट इज गोइंग टू फ्लक्चुएट एवरी टाइम. बहुत कम बार चांसेस हैं कि इट विल कम डाउन, मोस्ट ऑफ द टाइम इट इंक्रीजेस, बट वी नेवर कीप अ रिकॉर्ड ऑफ दिस इंक्रीज इन द वैल्यू ऑफ आर एसेट्स और ऑफ आर स्टॉक, राइट, विच बिकम्स अ लिमिटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस.
क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स इग्नोर। आज से 5-10 साल पहले ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग इन्वेंट हुई थी, लेकिन आज भी बहुत सारी कंपनीज हैं जो ह्यूमन रिसोर्सेज की वैल्यू नहीं करती। लाइक इफ योर एम्प्लॉइज आर पंचुअल, इफ योर एम्प्लॉइज आर रेगुलेटेड और एम्प्लॉइज आर डिसिप्लिन्ड और दे आर रेगुलर, दे आर सिंसियर एनफ, वी नेवर वैल्यू आर ह्यूमन रिसोर्सेज बिकॉज दैट आर देयर क्वालिटीज। और हमारा अकाउंटिंग का मॉनिटरी कॉन्सेप्ट भी क्या कहता है, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट क्या कहता है, वी आर गोइंग टू रिकॉर्ड ओनली दोज थिंग्स इन आवर अकाउंटिंग व्हिच आर टू बी मेजर्ड इन मॉनिटरी फर्म। We always ignore the qualitative data. Should we ignore qualitative data? That is of much importance. You just imagine if your managers or employees are not dedicated or sincere, will you be able to earn the profit? Whatever you are earning now. ठीक है, लेकिन ये आज भी limitation है. Though HRA is there, when you will go to your higher classes, you will be reading about HRA. हमारी जो टाटा स्टील्स है और टाटा कंपनीज हैं, जो भी इसकी सब्सिडरीज हैं, दे हैव गिवन द इंपॉर्टेंस टू ह्यूमन रिसोर्सेज एंड दे आर रिकॉर्डिंग ह्यूमन रिसोर्सेज इन देयर बैलेंस शीट। दे आर कंसीडरिंग देयर ह्यूमन रिसोर्सेज एज देयर इंपॉर्टेंट एसेट। लेकिन अभी भी इंडिया में इस बात की क्या है, इग्नोरेंस है। हाउ कैन वी रिकॉर्ड ह्यूमन रिसोर्सेज एज एन एसेट? बिकॉज इट कांट बी मेजर्ड इनटू मनी। व्हाटएवर यू स्पेंट ऑन देयर ट्रेनिंग, व्हाटएवर यू आर गोइंग टू स्पेंड ऑन देयर refreshment courses or orientation program, that is going to put up the value in their caliber. ठीक है, we are enhancing their knowledge. तो जो भी आपने उनके training वगैरह पे खर्च किया है, वो उसकी value ही तो है। ठीक है, तो we should record human resources in our books of accounts. But till this date, we are ignoring this aspect, which becomes a limitation of. कभी आपने balance sheet देखी हो और उसमें human resources के बारे में लिखा हो? Never. Because it is not a trend. These are only the exceptional companies which are giving the importance to human resources. Lekin as most of the companies are ignoring this aspect, so that's why it is a limitation. Then, suffers from the limitation of financial statements. Suffers from the limitations of financial statements. Agar balance sheet banate huye aapse koi galti ho gayi, agar statement of P&L banate huye aapse koi galti ho gayi, to definitely analysis mein to galat hoga. ठीक है ना, क्योंकि एनालिसिस किस चीज का होना है? वी आर गोइंग टू एनालाइज अबाउट द डाटा, एंड इफ द डाटा इटसेल्फ इज रॉन्ग, देन डेफिनेटली एनालिसिस इज गोइंग टू बी रॉन्ग। लाइक एरर्स हो जाते हैं कई बार, ट्रायल बैलेंस में कोई आइटम आपने गलत लिख दी, फॉर एग्जाम्पल लिखना 10 लाख था, आपने लास्ट वाली जीरो ही स्किप कर दी, सो दैट आइटम यू जस्ट रोट 1 लाख, सो देयर इज अ गैप ऑफ 9 लाख, अकॉर्डिंगली देयर विल बी रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। सो वंस यू आर कलेक्टिंग द डाटा एंड कलेक्शन ऑफ डाटा में कोई गलती हो गई, तो उसका एनालिसिस खुद ब खुद क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। नॉट फ्री फ्रॉम बायस। बायस का क्या मतलब है? बायस मींस पार्शियलिटी। सो बायसनेस कैन कम फ्रॉम द मैनेजर साइड, कैन कम फ्रॉम द अकाउंटेंट साइड। वो अपनी मर्जी से और सब्जेक्टिविटी से कई डाटा में, कंटेंट में मैनिपुलेशन कर देते हैं। सो मैनिपुलेशन के ऊपर ऐसे कोई रोक नहीं है। हमारे अकाउंट्स में अगर कोई ऐसी गड़बड़ी होती है तो उसकी कोई पेनालिटी या फाइन नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से। सो दैट्स व्हाई व्हेनेवर द सब्जेक्टिविटी कम्स इन द कलेक्शन ऑफ द डाटा, आप अपनी मर्जी से लिफो मेथड से फीफो मेथड शॉक का शुरू कर देते हो, डेप्रिसिएशन का स्ट्रेट लाइन मेथड से रिड्यूसिंग बैलेंस शुरू कर देते हो, बिकॉज देयर इज नो हार्ड एंड फास्ट रूल। इट डिपेंड्स अपॉन योर ओन सब्जेक्टिविटी। व्हेन इट हैपेंस, इट बिकम्स अ लिमिटेशन ऑफ योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस। वेरिएशन, यस, मैंने वो जो एग्जाम्पल दी ना, वो अभी आ गई हमारी। वेरिएशन इन अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस। वन ईयर यू आर यूजिंग स्ट्रेट लाइन मेथड, इन द सेकेंड ईयर यू आर यूजिंग रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड। सो क्योंकि गवर्नमेंट ने कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाया, आप अपनी मर्जी से एक मेथड से दूसरे मेथड में शिफ्ट हो जाते हो, विच ऑल्सो बिकम्स अ लिमिटेशन। व्हाई? बिकॉज इन दैट केस कंपैरिजन इट्स नॉट पॉसिबल। जब आप हर आए दिन अपने अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस, जबकि हमारा कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल क्या कहता है, यू शुड नॉट चेंज योर मेथड्स एंड पॉलिसीज ऑफ अकाउंटिंग। यू कैन चेंज इट इफ द रीजन इज जेन्युइन। ठीक है, सो अपनी मर्जी से, क्योंकि गवर्नमेंट ने कोई स्ट्रिक्ट पनिशमेंट नहीं रखी इसके लिए, गवर्नमेंट ने कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाए, इवन सेबी की भी ऐसी कोई रेगुलेशंस नहीं है, सो दे फ्रीक्वेंटली चेंज देयर अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस, व्हिच आल्सो बिकम्स अ लिमिटेशन। इन दैट केस वी आर नॉट एबल टू कंपेयर वन ईयर डाटा विद द लास्ट ईयर डाटा। Yes, very important word in accounting, window dressing. Window dressing. Do you know about it? Okay.
टू प्रेजेंट द रोजी पिक्चर ऑफ योर बिजनेस विच इज एक्चुअली नॉट देयर. लगातार पांच सालों से लॉसेस हो रहा है लेकिन आप लगातार पांच सालों से प्रॉफिट दिखा रहे हो. दैट इज व्हाट प्रेजेंटिंग द रोजी पिक्चर ऑफ योर बिजनेस विच इज एक्चुअली नॉट देयर. एंड दिस इज गोइंग टू हैपन बाय मैनिपुलेशन ऑफ अकाउंट्स. अकाउंटेंट्स और सीए की आपस में मिलीभगत होती है और वो इस तरह से डाटा प्रेजेंट करते हैं कि आप प्रॉफिट दिखाते हैं. और टैक्स से बचने के लिए कई बार क्या है, आप प्रॉफिट कम दिखाते हैं. आपके पास इतनी सेविंग नहीं है लेकिन आप अपनी बैलेंस शीट की इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड में लाखों करोड़ों का रिजर्व दिखाते हो. एक्चुअली यू आर नॉट अर्निंग प्रॉफिट. इफ यू आर नॉट अर्निंग प्रॉफिट हाउ कैन यू क्रिएट रिजर्व्स. लेकिन अपनी बिजनेस की सॉलिड पोजीशन दिखाने के लिए आप बहुत सारी मैनिपुलेशंस करते हो जो एक्चुअली नहीं होती. अपने बिजनेस की अच्छी खासी पिक्चर प्रेजेंट करना, दैट इज व्हाट वी कॉल विंडो ड्रेसिंग. एंड इस विंडो ड्रेसिंग के ऊपर भी कोई रोक नहीं है जब तक हमारी गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट या सेबी की ऑफिशियल्स रेड नहीं करते. ठीक है. सो इन ऑर्डर टू ये ऐसा क्यों होगा, बिकॉज द डायरेक्टर्स वॉन्ट कि हमारी कंपनी के शेयर्स ज्यादा से ज्यादा लोग खरीदें. और वो तभी खरीदेंगे जब आप अपनी कंसर्न की अच्छी खासी प्रॉफिटेबिलिटी पोजीशन दिखाओ. Had you been showing the actual position of your business which you are running into losses, will anybody be interested to buy the shares of your company? No. Your reputation and goodwill definitely will come down. ठीक है. और अब जीरो पे आ जाओगे तो अपने बिजनेस की रेपुटेशन को बचाने के लिए, गुडविल को बचाने के लिए, when such type of strategies are being used which is not actually there, that thing we call window dressing. And window dressing is very much possible in your analysis. एक कमेंट ही तो लिखना है. सीए ये कहता मैं 5 लाख लूंगा, मैं अप्रूव कर देता हूं आपकी बैलेंस शीट को. वंस योर बैलेंस शीट एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट हैज दो दे आर प्रोफेशनल, दे शुड फॉलो देयर एथिक्स. बट वंस दे आर फॉरगेटिंग देयर प्रोफेशनल ड्यूटीज एंड एथिक्स एंड दे आर डिमांडिंग द ब्राइब फ्रॉम यू, दे कैन पुट द साइन एंड इन दैट केस दे विल बी राइटिंग कंपनी इज एक्चुअली वेरी गुड, द लिक्विडिटी पोजीशन एंड सॉल्वेंसी पोजीशन इज अल्टीमेटली सेटिस्फैक्टरी. जब सीए के ऐसा रिपोर्ट और रिमार्क आप पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आप उस कंपनी के शेयर खरीद लेंगे ना. बट एक्चुअली पोजीशन ऐसी नहीं थी, विच वी कॉल विंडो ड्रेसिंग. जो 3 लाइनें उसने लिखी है, लेट्स रीड दैट. इट रेफर्स टू प्रेजेंटेशन ऑफ अ बेटर फाइनेंशियल पोजीशन देन व्हाट इज एक्चुअली इज. एक्चुअल आपकी पोजीशन कुछ और है और आप उसे बढ़ा चढ़ा के शो कर रहे हो. आपने बनाया जर्नल रिजर्व 1 लाख का था, आपने 2 जीरोस और डाल के उसे 10 लाख या 1 करोड़ का बना दिया. यू टू व्हाट एक्सटेंट यू चीटेड द इन्वेस्टर्स. जिस कंपनी का अच्छा खासा करोड़ों का रिजर्व होगा उस कंपनी के शेयर मैं खरीद लूंगी ना. मेरे को लगेगा कल को कंपनी को प्रॉफिट नहीं भी होगा, कंपनी अपना रिजर्व यूज करके मेरे को तो डिविडेंड देगी. ठीक है. सो जो आपकी एक्चुअल पोजीशन नहीं है उसे इग्नोर करके आप उसकी कुछ अच्छी खासी पोजीशन सजा सवार के उसे क्या करते हो, प्रेजेंट करते हो. एंड यू नो फ्रॉम वेयर दिस वर्ड हैज बीन टेकन. व्हेन वी विजिट टू डिफरेंट शोरूम्स एंड मॉल्स यू सी दैट डिस्प्ले विंडो. That display window always attracts our attention. We want to visit inside the mall or inside the showroom, isn't it? Window display itna acha kiya hota hai aur saath mein likha hota hai fresh arrivals, new arrivals, that always attract us na. So same is going to be with the financial statements of a company. They just want to influence, they just want to attract the investors by manipulating the books of accounts, by manipulating the financial statements. Right? So this is a limitation, big limitation of financial statement analysis. That is enough. Next period again we will use and we will start the first chapter of this book, balance sheet and statement of P&L.